उत्तर प्रदेश से बड़ी खबर आ रही है। भारी बारिश की वजह से नदियां उफान पर है। हर जगह बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। जनपद प्रयागराज के मांडा विकासखंड के शिवपुर मझगवा का यह नजारा है। सूत्रों की माने तो यहाँ कई गांव में बाढ़ का खतरा हो सकता है, क्योंकि लगातार बारिश की वजह से कई जिले प्रभावित हो रहे हैं। मिर्जापुर, प्रयागराज, सोनभद्र, भदोही जैसे उत्तर प्रदेश के कई जनपदों में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। लगातार बारिश होने की वजह से नदियां उफान पर है, रास्ते भी बंद हो गए हैं। कई जगह नदियों का पानी सड़क के ऊपर से चल रहा है, जिसकी वजह से आम जनमानस को बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। साथ ही शासन प्रशासन को भी लोगों के बचाव की व्यवस्था पहले ही कर लेनी चाहिए, जिससे अगर ज्यादा बारिश हुई तो लोग सुरक्षित रह सकें। आइए देखते हैं पूरी खबर।